हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। तो आज पल्सर 220 है। तो पल्सर 220 में रियर स्प्रॉकेट का जो कपलिंग रहता है यहाँ पर पूरी तरह से डैमेज हो गया है। बेरिंग अंदर ही फूट गया था उसका। तो ब्रांड न्यू बजाज का ओरिजिनल कपलिंग परचेज़ किया है, न्यू चेन सेट। और ये 2050 इंजन ऑयल मैं जो 220 में यूज़ करता हूँ। और इसका ये जो अंदर का कॉलर, इसे भी रिप्लेस करूँगा। और ये जो स्टड्स रहते हैं वो सेपरेट से लेने पड़ते हैं, जो ओरिजिनल इसके साथ अवेलेबल नहीं रहते हैं। इसे लगा देता हूँ यहाँ पर। और ये जो बेरिंग है, जो टाटा का बेरिंग है, जेन्युइन बेरिंग है, ओरिजिनल 6005 बेरिंग है, जो इसके स्प्रॉकेट हब में लगेगा। सिक्स 6005 बेरिंग इंस्टॉल अंदर मैंने कर दिया है हब के अंदर। उसके बाद इस पर अभी चेन स्प्रॉकेट लगेगा। ओरिजिनल स्प्रॉकेट है, जो इसके MRP है 1923। और ये जो ड्रम रबर्स है जो यहाँ पर लगेंगे, हब को यहाँ पर बिठाने के बाद स्प्रॉकेट लगाएंगे अभी। ये हमारा स्प्रॉकेट कंप्लीट हुआ है अभी। बुश को भी लगा दिया गया है अंदर से। जब भी आप नया स्प्रॉकेट यहाँ पे इंस्टॉल करते हो, नया चेन सेट डलवाते हो, तो यहाँ पर क्लीनिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। तो अभी मैं यहाँ पर अच्छी तरह से पेट्रोल से क्लीन करके लेता हूँ। तो ये रहा आगे का फ्रंट स्प्रॉकेट, जो इंजन पे लगेगा, काउंटर शाफ्ट पे। बहुत इजी है, अच्छी तरह से फिट होएगा इजीली। तो यहाँ पर उसका लॉक लगा देते हैं। स्प्रॉकेट लगने के बाद ये जो टायर है पीछे स्विंग आर्म में भी इंस्टॉल करके लेता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद उसके ऊपर चेन लगेगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इसका स्विंग आर्म तक डैमेज हो गया है, क्योंकि इसकी चेन जो थी व्हील से उतरी हुई थी। उतरने से टायर लॉक हुआ था। तो यहाँ पर देखिएगा स्विंग आर्म किस तरीके से बैंड हुआ है। तो उसे भी निकाल के थोड़ा रिपेयर करता हूँ। तो स्विंग आर्म में टायर इंस्टॉल कर दिया है मैंने यहाँ पर। तो अभी चेन को फिक्स कर लेता हूँ स्प्रॉकेट पे। चेन को व्हील के साथ चढ़ाने के बाद ये रहा उसका लॉक को लगा देता हूँ।
तो ये लग गया लॉक परफेक्ट तरीके से। तो फ्रेंड्स, चेन का काम कंप्लीट हो चुका है। तो ये रहा इंजन ऑयल उसका, टोटल ब्लैक हुआ है। ड्रेन बोर्ड को अच्छी तरह से साफ करके भी यहाँ पर लगा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है मोटूल का 2050 गोल्ड ऑयल। आप इसे एक बार अपना पल्सर 220 हो या करिश्मा आर, उस गाड़ी में ये ऑयल आप एक बार डलवा के ज़रूर देखिए। बहुत अच्छा ऑयल है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। तो मैं पल्सर हो या 220 सीसी की बाइक पे यही ऑयल यूज़ करता हूँ। चाहिए तो आप भी एक बार अपनी गाड़ी में इसे यूज़ करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फाइनली बाइक रेडी हो गई है। और ये जो स्प्रॉकेट है, अभी अभी जस्ट मैंने स्प्रॉकेट को ल्यूब किया था। चेन को कभी ग्रीस ऑयल वगैरह नहीं लगाना चाहिए ये पल्सर 220 के चेन को, क्योंकि ये ओरिंग वाला चेन आता है। इसे आप हमेशा चेन ल्यूब जो मिलता है उसी से ल्यूब कीजिएगा। जस्ट मैंने गाड़ी का राउंड भी लेके देखा, एकदम स्मूथ चल रही है गाड़ी। अभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी बाइक में चेन की तरफ से। सिर्फ कस्टमर को चेन को ल्यूब करके चेन को मेंटेन रखना होगा। और जो प्रॉब्लम आई थी वो थी, गाड़ी 50,000 चल चुकी है, कभी भी उन्होंने बैरिंग वगैरह चेंज नहीं करवाया था। सर्विस में भी बोल रहे थे कि कभी बैरिंग चेंज नहीं करवाया। तो फर्स्ट टाइम मैंने अभी उसका बैरिंग चेंज करवाया है। सब पार्ट्स जेन्युइन डले हुए हैं बाइक में, तो अभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सिर्फ मेंटेन करना पड़ेगा टाइम पे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही था। मिलेंगे आपको इस तरह के और एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।